हेलो एवरीवन। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो है सर्दी और खांसी के लिए जो दादी का नुस्खा है। तो ये जो नुस्खा है हम 10 से 12 महीने के बच्चों के लिए बनाने वाले हैं, तो जिसे हम हल्दी वाला दूध भी बोल सकते हैं। ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है। इससे चाहे जैसी सर्दी जुकाम चाहे जितना जकड़न हो सारी चुटकी में ठीक हो जाती है, क्योंकि हल्दी का दूध संक्रामक बीमारियों से बचाने में काफ़ी मदद करता है और यह पाचन में सुधार करने में भी काफ़ी मदद करता है। तो इससे हमें कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता, क्योंकि बच्चों में अक्सर हमें यह बात याद रखनी पड़ती है कि उनमें कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो जाए। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं निर्देश की। हमें 1 कप फार्मूला मिल्क तैयार करना है। दूध को हल्का गर्म करना है, हल्का दूध गर्म ही होना चाहिए। उसके बाद हमें उसमें डालनी है 1 चुटकी हल्दी। फिर उसको हमें रूम टेम्परेचर पे रख देना है। फिर आप चेक करके देख लेना कि जिससे कि बेबी पी सके इतना ही हमें गर्म रखना है। तो अब हम बात करने वाले हैं कि इसके क्या क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। शिशु के गले को ठीक करने में काफ़ी मदद करता है। हल्दी में एंटीवायरल गुण होने के कारण खांसी को दूर रखने में काफ़ी मदद करता है। और जो कि सबसे ज़रूरी बात है कि हमें कब करना है, ये दूध हमें कब देना है। तो इस दूध को हमें दिन में 1 से 2 बार ही देना है। 1 कप में दूध का सेवन ही कराएं। तो इसके बाद हम लोग जान लेते हैं कि इसकी सावधानियाँ क्या क्या हैं। अपने शिशु को कुछ भी खाने पीने की नई चीज़ देने से पहले एक बार आप डॉक्टर से ज़रूर पूछें, क्योंकि बच्चे हैं तो उनको बिना डॉक्टर के पूछे हमें कुछ भी नहीं देना चाहिए। अगर हम कुछ भी दे रहे हैं तो एक बार हमें डॉक्टर से, जो भी आपका अपना फैमिली डॉक्टर हो या जो भी जिसको पास आप जाते हो डॉक्टर के पास, जब भी आपका बच्चा बीमार होता है तो उस डॉक्टर से आप एक बार प्लीज़ ज़रूर पूछें। उसके बाद ही आप अपने बच्चे को कुछ भी खाने पीने के लिए दें। और लास्ट पॉइंट जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट है कि हमें अपने शिशु को 12 महीने का होने से पहले किसी भी तरीके का बाहरी दूध नहीं देना है। ना गाय का, भैंस का, बकरी का, किसी का भी दूध नहीं देना है। हमें सिर्फ अपने शिशु को सिर्फ फार्मूला मिल्क देना है। सबसे ज़रूरी बात, 12 महीने का होने तक बच्चे को हमें सिर्फ माँ का दूध देना है।